माय यूट्यूब चैनल। आई एम डॉक्टर शफक अजमत। आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगी एक बहुत अच्छी होम रेमेडी के बारे में, क्योंकि आप लोगों को पता है वेदर कंडीशंस का आजकल पाकिस्तान में, ठीक है, लाहौर में बहुत ज्यादा स्मोक का इशू हो रहा है। इसके अलावा पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में क्या है कि सर्दी की आमद है, ठीक है, मौसम चेंज हो रहा है बहुत ज्यादा। मतलब इस तरह है कि रात को अगर सर्दी है, दोपहर को गर्मी है, जिसकी वजह से बड़े इफेक्ट हो या ना हो, लेकिन बच्चों में बहुत ज्यादा ये चीज देखी जा रही है, क्योंकि बच्चों की इम्यूनिटी लो होती है या वीक होती है। तो क्या होता है कि बच्चे ऐसी वेदर चेंजेस को जो होते हैं वो एब्जॉर्ब नहीं कर पाते, ठीक है, तो वो ज्यादा से ज्यादा बीमार होना शुरू हो जाते हैं। जब बच्चे बीमार होते हैं तो क्या होता है कि बच्चे वीक हो जाते हैं, बच्चे इरिटेट हो जाते हैं और पेरेंट्स परेशान रहते हैं। तो इसके लिए आज मैं आप लोगों को बहुत अच्छी रेमेडी बताने जा रही हूँ। जो मैं आप लोगों से रेमेडीज शेयर करती हूँ, ये वो रेमेडीज हैं जो मैं खुद यूज कर चुकी होती हूँ अपने बेटे के लिए। तो आज मैं जो आप लोगों को रेमेडी बताऊंगी उसके लिए आपको हर चीज घर में मिल जाएगी, ठीक है। वो जो रेमेडी है वो है कि जो सॉर थ्रोट हो जाता है, यानी कि गला पक जाता है या गला खराब हो जाता है, ठीक है, बच्चे बहुत ज्यादा खांसी करते हैं, बच्चा इरिटेट होता है क्योंकि वो बता नहीं सकता कि अदर क्या इशू है, ठीक है। तो आप लोगों ने ये चीज करनी है, उम्मीद है आपको बहुत ज्यादा इससे फर्क पड़ेगा। तो घर में आपके पास जो चीजें हैं वो आप लोगों ने इस्तेमाल करनी है। उसके लिए आपको चाहिए है अदरक यानी कि जिंजर, ठीक है, और चाहिए है आपको हनी, शहद, ठीक है। इसके अलावा आपको चाहिए टर्मरिक यानी कि हल्दी, और ब्लैक पेपर पाउडर, फ्रेश ब्लैक पेपर पाउडर यानी कि काली मिर्च का पाउडर आपको चाहिए, ठीक है। तो आप लोगों ने सबसे पहले क्या करना है कि 1 इंच जो है, यानी कि 1 इंच की आप लोगों ने अदरक का टुकड़ा लेना है, ठीक है। उसको पील करके, उसका छिलका उतार के आप लोगों ने उस अदरक को आपने अच्छे तरीके से ग्रेट कर लेना है, कद्दूकश कर लेना है, और फिर उसका जूस आपने निकाल लेना, फिंगर्स की मदद से निकाल लें या किसी मलमल के कपड़े में वो जो ग्रेट की हुई अदरक है उसको डाल के आप उसका जूस जो होगा वो किसी बाउल में निकाल के रख लें, ठीक है। फिर उसी बाउल के अंदर आपने थोड़ा सा हनी डालना है, शहद डालना है, उसके अंदर आप लोगों ने फ्रेश ब्लैक पेपर डालनी है, ठीक है ना, यानी कि ताजी आप लोगों ने जैसे पीस के जो काली मिर्च होगी उसको थोड़ा सा डालना है। इसके अलावा थोड़ी सी आपने हल्दी डालनी है और उसको बनाकर आप 1 से 2 दिन के लिए रख सकते हैं। फिर आप 2 दिन बाद दोबारा दूसरा जो होगा वो ये जो है बैच तैयार कर लें, ठीक है। ये क्या करता है, ये जो आपका सॉर थ्रोट का इशू होता है, यानी कि गला खराब हो जाता है, गला पक जाता है, आवाज नहीं निकलती, ठीक है, उसको ये रिजॉल्व करता है। अब इसमें पाया जाता है जिंजर। तो जिंजर क्या करता है कि जो इन्फ्लेमेशन होती है, ठीक है ना, उसको रिजॉल्व करता है। यानी कि आपका गला खराब है तो उसमें क्या होगी, कोई ना कोई इन्फ्लेमेशन होगी जिसकी वजह से गला खराब है, आवाज नहीं निकल रही, आवाज बैठ गई है, ठीक है, तो उसको ये रिजॉल्व करता है। इसके अलावा जो टर्मरिक और ब्लैक पेपर पाउडर है वो है एंटीबैक्टीरियल का, वो एंटीबैक्टीरियल का काम करता है, तो वो वैसे ही बहुत अच्छा है। हनी आप लोगों को सबको पता है कि उसके कितने ज्यादा इंग्रेडिएंट्स हैं। तो ये जो होता है ये सूदिंग जो होता है आपको देता है, इफेक्ट देता है, ठीक है। बच्चों का गला खराब हो तो आप लोग, बच्चे अगर आपके 2 या 2 साल से छोटे हैं तो उनको आप दिन में 1 से 2 चम्मच उसका चटा सकते हैं। अगर वो बच्चा नहीं लेता, ठीक है, तो आप लोग क्या करें कि जो उसके सिपी कप में या जिसमें फीडर में भी आप लोग हल्का सा नीम गर्म पानी डाल के उसमें इसका 1 चम्मच डाल देंगे, जो आप लोगों ने बनाया होगा जिंजर का, हनी का, ब्लैक पेपर पाउडर, टर्मरिक का जो पेस्ट सा बनाया वो आपने उसमें 1 टीस्पून जो है डाल के उसे अच्छे तरीके से मिक्स करके बच्चे को दे देना है। बच्चा पिएगा तो क्या होगा कि उसका जो होगा बहुत ज्यादा सूदिंग इफेक्ट देगा, ठीक है, बच्चा भी रिलैक्स हो जाएगा क्योंकि उसके गले को सुकून मिल रहा होगा। इसके अलावा मैं एक और चीज बता दूं कि अगर आप लोग जिंजर, ये जो है फ्रेश जिंजर नहीं यूज करना चाहते तो आप जिंजर पाउडर भी ले सकते हैं, जो आपको किसी भी ग्रोसरी स्टोर से इजिली मिल जाएगा। तो आप लोग थोड़ा सा जिंजर पाउडर लेके भी, और बाकी चीजें बीच में वही सारी डालनी है, हनी, टर्मरिक और ब्लैक पेपर पाउडर डाल के भी आप लोग इसका एक पेस्ट बना के 1 से 2 दिन के लिए रख सकते हैं। फिर उसके बाद आप लोग दूसरा जो है वो इसका बैच तैयार कर सकते हैं। तो ये बहुत ज्यादा हेल्प करेगा, बच्चों की सर्दियां भी अच्छी गुजरेंगी। इवन अगर बड़ों को भी मसला होता है तो वो भी ले सकते हैं, बस उनकी क्वांटिटी थोड़ी बढ़ जाएगी, ठीक है। तो आप दिन में 3 से 4 मरतबा आप लोगों ने 1-1 टीस्पून वो ले लेना है। बहुत ज्यादा ही सूदिंग है, बहुत इफेक्टिव है, ठीक है, बच्चे को भी गर्म रखता है, उसके जो एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज है वो भी इसमें है टर्मरिक की और ब्लैक पेपर पाउडर की फॉर्म में, ठीक है। इन्फ्लेमेशन को ये रिड्यूस करता है, बहुत ज्यादा सूदिंग इफेक्ट देता है। तो उम्मीद है आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपके पास भी कोई ऐसी होम रेमेडीज है जिससे बच्चे की सर्दियां अच्छी गुजर सके, या कोई भी ऐसा कोई होम रेमेडी ऐसी है जिससे जो सॉर थ्रोट का इशू होता है वो हो जाता है, तो आप लोग जरूर मेरे साथ नीचे कमेंट्स में शेयर करें, क्योंकि मुझे भी पता चलेगा कि कौन सी ऐसी चीजें जो हेल्प कर रही है आप लोगों को। इसके अलावा जो दूसरे पेरेंट्स देख रहे होंगे उनको भी काफी इससे ज्यादा फायदा होगा। उम्मीद है आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपकी कोई भी कमेंट्स या क्वेरीज हैं तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।